It's a very good morning to all of you. So yesterday I have told you that there is some little change in the pattern of the paper. Now you're not going to get assertion reasoning questions in maths paper. But one thing I want to tell you that some of the students, they are mistaken. It like in every subject, it's like this. No, it's not like this in every subject. Your subject teachers will guide you accordingly that what changes or what kind of new introduction has been done by CBSE according to the new sample papers. So it is only for maths that assertion reasoning are deleted. Otherwise, rest of the subjects, you should come to know, you will come to know by your subject teacher only, right? Don't think that if it's not in a maths paper, that it's not going to be there in any other subject. So, right, your teachers will guide you accordingly. Because some of the students yesterday, they were saying, ma'am, it's been deleted from all the this and that. So I don't want to make any statement of this. It's only your subject teacher who can guide you better about their subject, right? Just a minute. My period has been interchanged with the master's done. Just a minute. So we are revising 8.4 exercise, and we were doing question number, I think third part was done, or we were doing third part, we were doing, no? Start here, let us start. Third part, tan theta over 1 minus cot theta plus cot theta over 1 minus tan theta. It is to be proved to be equal 1 plus secant theta into cosecant theta. Hasliya Vinit? Hasliya? Abhi bhi hasliya. Control hi nahi hota iske danton pe. Chaliye. So this is the statement. We have to start with the left hand side and to reach to the right hand side. And I told you, whenever the expression is in terms of tan and cot, you need to change it in terms of sine and cos. Let us take left hand side. This is tan theta. Otherwise, the paper objective, there is advantages as well as disadvantages of this. But one thing that I personally feel that itna bada question agar aata hai, trigonometry ka ya kisi bhi cheez ka, after solving it, you will get only one mark. ये थोड़ा सा लगता है. Otherwise, ये question subjective में आते होते थे तो they carry 3 to 4 marks trigonometry का question. But now, अगर कोई typical question भी trigonometry में से आ रहा है, you know the answer or you know the trick how to solve it, even then you are getting one marks. मैंने ज़्यादा हो गई और फायदा कम हो गया. But ये है कि इनमें कुछ ऐसा भी होगा कि आपको you just have to see the definition parts, right? Agar definition part wale MCQ hain, to within a fraction of second you come to know the answer and that will save your time. Usse aapka time bhi bach jayega. Sari cheeze hain, mix and match hai. Bas yehi hai ki ab it's up to you ki jab aap exam mein baithoge, how you will perform. Kyunki after a long period of time you are going to sit in mass offline exam. है ना, मुझे लगता है 8th के फाइनल्स मैथ्स का नहीं हुआ था. हाँ, इवन इन 8th, आई थिंक 8th का जो आपका दिसंबर टेस्ट था वो आपने ऑफलाइन दिया था और उसके बाद नाउ यू नाउ 9th, उसके बाद आई थिंक period of 2.5 years have gone, you are going to sit in offline exam.
बट एक चीज मैं बताऊं आप लोगों को, एक तरह का फायदा हुआ है ऑब्जेक्टिव से इस चीज का कि अगर काफी बच्चों को 2-2.5 साल के बाद सब्जेक्टिव में अटेम्प्ट करना मुश्किल लगेगा, इससे वो बच गए हैं कि जस्ट ऑब्जेक्टिव करना है, तो उनको प्रेजेंटेशन एंड ऑल दैट से थोड़ा सा छुटकारा मिल गया। नहीं तो 2.5 साल के बाद दोबारा पेपर को उसी फॉर्म में अटेम्प्ट करना जिसके लिए आप जाने जाते, स्वामी संतास के स्टूडेंट जाने जाते हैं कि उनके पेपर्स खोलो तो पता चलता है कि कितनी अच्छी प्रेजेंटेशन करते हैं। ठीक है ना? प्रीवियस ईयर आई हैव चेक बोर्ड्स पेपर एंड आई सी आई मतलब आई एवरी एवरी पेपर आई चेक आई प्रेज माई स्टूडेंट्स कि मतलब हाउ आर स्टूडेंट्स अटेम्प्ट द पेपर दैट इज रियली वेरी ग्रेट एंड समथिंग इज एक्सेप्शनल। बच्चों को पेपर ही नहीं अटेम्प्ट करना आता, तो बच्चे इतना मतलब गंदा पेपर अटेम्प्ट करके आते हैं। सो चलो वो बात भी होगी नेक्स्ट टर्म में सब्जेक्टिव जब पेपर होगा, बट दिस टाइम तो यू आर ऑन द यू कैन से बेनिफिशियल साइड दैट यू आर नॉट गोइंग टू डू एनी सब्जेक्टिव थिंग, राइट? सिर्फ बस इतना याद रखना, कुछ अगर मुश्किल लगता हो ना, अगर लगे आपको कि ये मुश्किल है, इसकी कैलकुलेशन मुश्किल है, उसपे ज्यादा मत्था पीछे करने की जरूरत नहीं है, उसको छोड़ दो फॉर ए टाइम भी। अगर आपको 40 में से लगता है कि मुझे 30 MCQs अच्छे से आते हैं, पहले उनको कर लो, बाकी के 10 जो हैं प्रोबेबिलिटी कर दो उसपे, ए ए ए ए ए, क्या पता उनमें से एक ए हो ही जाए, है ना? डी कर दो, या फिर बच्चे कुछ बच्चे ऐसे भी कहते हैं कि 4 पे A 4 पे B 4 पे C ऐसे कर दो। एक्चुअली एक मिनट, दिस टाइम यू हैव टू डॉट, आपको डॉट ये कह रही है विनीत कि अगर सी ऑप्शन हो ना तो सी ए भी लगने लग जाता है तो पिच करेक्ट हो जाता है। तो आई एम टेलिंग यू, यू आर गोइंग टू शेड द सर्कल्स। हाँ, बोर्ड में ऐसे होता है, आप जब कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हो तब ऐसा होता है कि अगर आपने ये सर्कल है वो ठीक से शेड नहीं किया हुआ है तो योर मार्क्स विल नॉट बी गिवन। हाँ, स्कैन जब होता है मशीन रीडिंग नहीं कर पाती। ठीक है, आप विनीत जी तो ये कहना चाहती है कि मैम जब बच्चे का MCQ गलत हो जाए तो उसको हाफ नंबर दे देना, ये सोच के कि उसने ट्राई तो किया है ना? ऐसे तो चलिए, एनी हाउ जोक्स अपार्ट लेट अस कंटिन्यू। So we'll convert it in terms of tan and cos, sine and cos. Tan theta is sine theta upon cos theta, and cot theta is cos theta upon sine theta. Similarly here, cot theta is cos theta upon sine theta, and tan theta is sine theta upon cos theta. So you will be having taking the LCM in the numerator. साइन थीटा विल बी द एलसीएम। आई टोल्ड यू कि यही बच्चों को प्रॉब्लम होती है कि जो ट्रिग्नोमेट्री है उसमें कैलकुलेशन जो है एलजेब्रिकल कैलकुलेशन कैसे होती है, दैट इज द थिंग चिल्ड्रन फाइंड टू बी डिफिकल्ट। देखो दिस इज साइन थीटा, वेन एवर यू आर हैविंग -1 -2/5 सीधा मल्टीप्लाई हो जाता है ना 1 से, इसी तरह से 1 -cos थीटा और साइन थीटा विल डायरेक्टली मल्टीप्लाई विद 1, दिस विल बी साइन थीटा प्लस दिस इज कॉस थीटा अपॉन साइन थीटा, एंड सिमिलरली इन डिनोमिनेटर कॉस थीटा सीधे 1 के साथ जाके मल्टीप्लाई होगा। अब देखो ध्यान से, दिस इज द साइन ऑफ डिवीजन, दो टर्म्स है ये, इसके लिए साइन ऑफ डिवीजन है वो उसके लिए। अगर मैं कहती हूँ कि ए ओवर बी इंटू ओवर सी ओवर डी इज इक्वल टू ए ओवर बी इंटू डी ओवर सी, तो बच्चों को थोड़ा कम समझ आता है। बट इफ आई से दैट दिस डिवीजन साइन इज आई एम गोइंग टू चेंज इनटू मल्टीप्लाई, इफ आई चेंज दिस डिवीजन साइन इनटू मल्टीप्लाई द डिनोमिनेटर थिंग्स विल गेट रेसिप्रोकल, सो इट विल बी लाइक दिस साइन थीटा ओवर कॉस थीटा। कौन सा कहाँ पे एलसीएम ले ले बच्चे, डिनोमिनेटर्स में अगर ऑलरेडी फ्रैक्शंस पड़ी हैं इतने बड़े पंगे मत लो, बाद में लेंगे एलसीएम, लेट अस सॉल्व द टर्म्स इंडिविजुअल, बाद में एलसीएम लेते हैं। कॉस थीटा अपॉन साइन थीटा, कॉस थीटा अपॉन तो ये बना आपके पास साइन स्क्वायर थीटा
sine theta minus cos theta plus cos square theta into cos theta minus. अब देखो अब now it's the time to take the LCM. But when you will take the LCM, just keep in mind if you are getting the things identical, एक जैसी चीजें अगर आपको denominator में नजर आए तो आपको जो LCM लेना होता है वो आसान हो जाता है. कैसे? Let us see. This is sine square theta. अब देखो जरा, it is sine theta minus cos theta. On the other hand, it is cos theta minus sine theta. If we take minus as common, these two will become identical. So I'm taking minus as common. Yeah, minus kar diya. Aur niche aaya sin theta into cos theta minus. Sorry, sin theta minus cos theta. Signs get changed. Sin theta in the bracket sin theta minus cos. यहाँ पे बेटे ये दो चीजें मुझे identical चाहिए थी. This is sin theta minus cos theta. This is cos theta minus sin theta. मैंने minus common ले लिया. वो minus इधर जाके plus के साथ minus हो गया. और जैसे minus common आया, अंदर के sign change हो गए. इसका plus का sign क्या हो गया? Minus. और sin theta का minus sign क्या हो गया? Plus. ठीक होगी बात? Now we'll take the LCM. They are not the same. Both will be taken. They are the same as it is. सेम नंबर डिनोमिनेटर में होना इट कैन बी बेनिफिशियल इन टेकिंग द एलसीएम. इट कैन इट विल टेक इट विल मेक योर एलसीएम सेट रादर इजी, राइट? सो नाउ व्हाट इज द रूल? एलसीएम विल बी डिवाइडेड बाय द डिनोमिनेटर. डिनोमिनेटर के साथ जब एलसीएम डिवाइड हुआ तो कॉस थीटा और ये सब कैंसिल हो गया. बचा क्या? साइन थीटा. ऊपर जाके साइन स्क्वायर थीटा से मल्टीप्लाई माइनस. जब हमने इधर किया तो ये कैंसिल हुआ. साइन थीटा भी किया, कॉस थीटा, कॉस स्क्वायर थीटा इनटू कॉस थीटा. साइन स्क्वायर थीटा, हाँ जी, नहीं पता चला? दिस इज साइन स्क्वायर थीटा इनटू साइन थीटा विल बिकम साइन क्यूब थीटा. cos square theta into cos theta, cos cube theta. अब फिर से मैं यही बात बार बार कहती होती हूँ कि ट्रिग्नोमेट्री में एलजेब्रिक आइडेंटिटीज का आ जाना ही उसको थोड़ा सा मुश्किल बना देता है. अदरवाइज ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी तो हमें पता ही है कि ट्रिग्नोमेट्री में ट्रिग्नोमेट्री की आइडेंटिटीज तो अलग नहीं लगनी है. बट वेन इन ट्रिग्नोमेट्री देर आर एलजेब्रिक आइडेंटिटीज it seems to be little difficult. देखो कैसे. This is the formula of a cube minus b cube, and that is a minus b into a square plus b square plus अगर जब माइनस की आइडेंटिटी है फिर कैसे माइनस का साइन आ जाएगा? अगर माइनस की आइडेंटिटी है तो ए बी में किसका साइन आता है? प्लस ए बी. एंड इन द डिनोमिनेटर यू आर हैविंग कॉस थीटा साइन थीटा. ये स्टेप समझ आया? ए क्यूब माइनस बी क्यूब इज ए माइनस बी ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस ए बी. cos theta minus sin theta get cancelled. cos square theta plus sin square theta using the identity it will become 1. In denominator it is cos theta into sin theta. Now जो हमारी right hand side है उसका answer in terms of secant and cosecant है. तो हम फिर से विनीत रूप हंसते हुए फिर हम इसको थोड़ा change करेंगे. Yes. 1 plus sin theta into cos theta over sin theta into cos theta. क्या करेंगे इसको सॉल्व करने के लिए? ये जो डिनोमिनेटर है इट विल बी रिटन अंडर बोथ द टर्म्स. ये 1 के नीचे भी लिखा जाएगा और इसके नीचे भी लिखा जाएगा. लेट अस ट्राई.
वन ओवर साइन थीटा प्लस इंटू कॉस थीटा प्लस, इसके नीचे लिखो ये प्लस है ना, फर्स्ट टर्म के नीचे लिख दिया, प्लस के बाद सेकेंड टर्म है, सेकेंड टर्म के नीचे लिख, these will get cancelled, so you will be having 1 over sine theta plus 1. Now the answer is in terms of secant and cosecant, and we know it very well ki sine ka reciprocal cosecant and cos ka reciprocal secant. So you will be having cosecant theta into secant theta plus 1. This is cosecant theta into secant theta plus 1. And this is our right hand side. दोबारा बोलिए अपना क्वेश्चन. तो नेचुरली प्लस वन वाले के साथ जाओगे. अगर ऑप्शन ए है कोसेकेंट थीटा इनटू सेकेंट थीटा, दिस वी विल नॉट गो विद दिस, वी विल गो विद दैट ऑप्शन व्हिच इज कंसिस्टिंग ऑफ प्लस वन, जब आंसर ही इसका प्लस वन के साथ है. ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस इस बार और भी थोड़े मुश्किल लग सकते हैं, क्योंकि आगे क्या होता है कि हमारे पास राइट हैंड साइड होती है दैट गाइड अस कि हमें यहाँ पहुंचना है, बट दिस टाइम राइट हैंड साइड विल बी इन द एमसीक्यू फॉर्म इन द ऑप्शंस, चार चार राइट हैंड साइड होंगी, देखना पड़ेगा. हाँ, ट्रू फॉल्स में भी आ सकता है. ट्रू फॉल्स में ऐसे होता है ना कि ट्रू फॉल्स में दो ऑप्शंस तो आ ही नहीं सकते, ऐसे आ सकता है विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू. तो ये तो ट्रू फॉल्स ही हो गया, दो ऑप्शन के साथ नहीं आएगा, चार ऑप्शन के साथ आएगा. ऐसे ट्रू फॉल्स वाले क्वेश्चंस, लिसन, ट्रू फॉल्स वाले क्वेश्चंस दे कैन बी लाइक दिस, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ट्रू. एंड मैंने आपको बोला हुआ जब भी कभी नॉट ट्रू हो फटाफट से उसके ऊपर फॉल्स लिख लो, क्योंकि नॉट ट्रू को जब आप किसी स्टेटमेंट के साथ मैच करते हो ना, दिमाग ही नहीं चल पाता कि ये नॉट ट्रू का मतलब क्या है, क्या मतलब हम क्या कहना चाहते हैं, कि ये क्या हम इसके बारे में क्या देख रहे हैं. अगर नॉट ट्रू है फटाफट से उसके ऊपर फॉल्स लिख लो, ताकि जब भी आपको स्टेटमेंट रीड करो आपको पता हो कि हम इसका फॉल्सहुड चेक कर रहे हैं. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन. हाँ हाँ, जब हमें चारों ऑप्शंस को सॉल्व करने की बात नहीं है ट्रिग्नोमेट्री में, केशव इज आस्किंग इफ वी हैव टू सॉल्व ऑल द ऑप्शंस. नो, यू सॉल्व द क्वेश्चन, आप क्वेश्चन को सॉल्व करो. हाँ, फिर तो आपको सारे करने पड़ेंगे. विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू में आपको सारी चीजों को ध्यान से, चारों के चारों स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ना होगा. एंड इफ दे आर कैलकुलेटिव यू हैव टू सॉल्व, इफ दे आर लाइक जस्ट डेफिनेशन देन यू हैव टू वेरीफाई एंड थिंक अबाउट. माथे पे हाथ रखते हुए केशव लिखी. परेशान नहीं होना बेटे, माथे पे हाथ क्यों रखना, हम पढ़ के जाएंगे. जिनके हाथ ऐसे होते हैं ना भगवान जी के आगे, उनके हाथ कभी ऐसे नहीं होते, माथे पे नहीं आ सकते. ठीक है, भगवान घर पे अपने जिस भी गॉड को आप मानते हो उनके सामने हाथ जोड़ के निकलो, कहो कि गिव मी द स्ट्रेंथ सो दैट आई कैन परफॉर्म वेरी वेल, तो आपका हाथ कभी भी माथे पे नहीं आने देते वो. ठीक है, बिलीव इन गॉड, बट साथ साथ मेहनत भी करनी है दिलप्रीत जी, ये नहीं कल्ले हाथ जोड़ के आ जाना. अकेले हाथ जोड़ के आ गए ना तो फिर मुश्किल हो जानी है. चलो एनी हाउ लेट अस डू फिफ्थ पार्ट विच ए क्वाइट कॉज ए माइनस साइन ए प्लस वन cos a plus sin a minus 1 cosecant a plus cot a.
ये थोड़ा सा मुश्किल है आगे भी. मैंने इसके इसके जैसा एक एग्जांपल भी है, दोनों का फर्स्ट स्टेप मुश्किल है, रादर अगले स्टेप्स भी मुश्किल होंगे, देखते हैं अभी क्या करते हैं. अब देखो जरा, हमारे पास जो एक्सप्रेशन है उसमें कॉस साइन है और हमें को सीकेंट एंड कॉट पे पहुंचना है. सबसे पहले हम इसको टेन कॉट में चेंज करते हैं, देखते हैं क्या बनता है. न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों को आप किससे डिवाइड करोगे, कॉज ए से, दोनों को कॉज ए से डिवाइड करोगे. एक मिनट, साइन से करेंगे, दोनों को साइन से करेंगे. रीजन बीइंग, असलिया विनीत जी, दोनों को हम, बंदा घर से आता है बैग लेके कहता है फटाफट मैं क्लास में पहुंचू, पर विनीत जी सारे स्कूल का राउंड लेके क्लास में आते हैं, है ना, ऐसे ही है ना विनीत. चलिए, क्योंकि यहाँ पे कुछ सीकेंट एंड कॉट है तो हमें देखना पड़ेगा कि वन ओवर वॉट we take so that it converted into cosecant and cot. We all know that 1 over sin a is cosecant a. So divide the numerator and denominator by sin a. Numerator by sin a. Denominator 2 by sin a. अब कुछ बच्चे कहते हैं कि मैथ्स में तो जब डिवाइड करते हैं साथ ही मल्टीप्लाई भी करते हैं, यूक्लिड कहता है ना ये, that whatever is divided that with that number you have to multiply as well. आप मैंने एक ही स्टेप में कर दिया, देखो यहाँ पे साइन ने मल्टीप्लाई भी होगा, डिवाइड हुआ है तो यहाँ पे भी अगर डिवाइड हुआ तो मल्टीप्लाई भी होगा, both will get cancelled. एक ही स्टेप में हमने दो स्टेप कर. Now this sin a will be written as denominator of each and every term. हर एक टर्म का डिनोमिनेटर साइन ए लिखो. This will be cos a over sin a. माइनस साइन ए ओवर साइन ए प्लस वन ओवर साइन ए. सिमिलरली इन द डिनोमिनेटर कॉज ए ओवर साइन ए माइनस वन ओवर साइन ए. कॉस ओवर साइन क्या बना, tan. cot cos over sin is cot a, sin sin cut, 1 over sin a is cos over sin is cot a plus 1 minus ये जो 1 दिख रहा है ना आपको उसको पीछे कर दो, साथ साथ वाले लोग एक साथ बैठ जाते हैं, माइनस 1 को इधर. जैसे हम किसी पार्टी में जाते हैं, मम्मा अपने फ्रेंड्स के साथ घूमते हैं, पापा अपने फ्रेंड्स के साथ और हम अपने फ्रेंड के साथ, वैसे ही एक जैसे लोगों को बिठा दो. cot a plus cosecant a minus 1 ये बन गया ना. अब देखो जो हमने प्रूव करना है दैट इज इन न्यूमिरेटर, हमें जाना है cosecant a plus cot a. अगर जो आपने प्रूव करना है दैट इज इन न्यूमिरेटर, इसका मतलब ये हुआ कि आपको ये देखना पड़ेगा कि मैं कौन सा जो है वन रिप्लेस करूं न्यूमिरेटर का के डिनोमिनेटर का. न्यूमिरेटर का करेंगे क्योंकि हम न्यूमिरेटर को चेंज करना चाहते हैं. सो लेट अस चेंज द वन ऑफ न्यूमिरेटर. And that is two in terms of cosecant at cosecant and cot. What is one identity one cosecant and cot की किसकी होती है? Cosecant square a minus cot square a. So change this one. This is called dangerous step. Not coming only with snake but coming with cobra. बहुत dangerous है ये. ये डेंजरस स्टेप है और इससे अगले वाला तो कोबरा अपनी पूरी फैमिली को लेके आ रहा है और भी ज्यादा मुश्किल है. cot a plus cosecant a minus, यहां पे आइडेंटिटी फिर से अलजेब्रिक आइडेंटिटी आई ट्रिग्नोमेट्री में, और जब जब ट्रिग्नोमेट्री में अलजेब्रिक आइडेंटिटी आती है बच्चों को फंसा जाती है. यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला, ए स्क्वेयर माइनस बी स्क्वेयर. दिस इज ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी.
ठीक है. अब नाउ यू आर हैविंग टू टर्म्स, वन टर्म इज हियर, अनदर टर्म इज हियर. दोनों टर्म्स में कुछ कॉमन दिख रहा है, देख लो. कॉट ए प्लस कोसेकेंट ए, आप कैसे माइनस कह रहे हो? केशव रिखी, हाउ यू आर सेइंग माइनस? माइनस वाली चीज इसमें हमें न्यूमिरेटर में से कॉमन ढूंढना. ये टर्म है प्लस वाली, इस टर्म में प्लस वाला बैठा हुआ है तो प्लस वाला ही कॉमन आएगा ना. तो दिस इज कॉट ए प्लस कोसेकेंट ए कॉमन. This is taken as common. और जब किसी टर्म में से कॉमन लेते हैं, सब कुछ अगर कॉमन ले जाए, पीछे कौन बचता है? कोई भी नहीं. जहां कोई नहीं होता है वहां कौन होता है? वन. तो ये पूरा बार चला गया, वन बचा. माइनस इस टर्म में से कोसेकेंट ए प्लस कॉट ए इट गोज आउट, व्हाट इज लेफ्ट? कोसेकेंट ए माइनस कॉट ए. एंड इन डिनोमिनेटर इट इज कॉट ए माइनस कोसेकेंट ए प्लस वन. Cot A माइनस को सीकेंट ए प्लस वन. अब इस माइनस को, ये बन चुका है हमारा राइट हैंड साइड दैट वी नीड. बाकी सब कटेंगे मरेंगे, जो मर्जी हो हमें नहीं पता, हमें सिर्फ यही चाहिए. सो cot A प्लस को सीकेंट ए, माइनस को अंदर ले जाओ. क्या आपको नहीं लग रहा जो नीचे फालतू है और जो ऊपर फालतू है, दोनों की शक्लें ऑलमोस्ट सेम हैं? प्लस कॉट ए प्लस कॉट ए माइनस को सीकेंट ए माइनस को सीकेंट ए प्लस वन प्लस वन. दे गेट वैनिश, कैंसल, एलिमिनेटेड. व्हाट इज लेफ्ट? कॉट ए प्लस को सीकेंट ए. एंड दिस इज व्हाट वी वांट टू फाइंड, एंड दैट इज आवर राइट हैंड साइड. अब देखो इतना बड़ा क्वेश्चन सॉल्व करके ये आंसर आया. इसका देखो कंफ्यूजन कितनी है कि अगर ऐसे हो cot a प्लस को सीकेंट a एक हो गया ऑप्शन, एक cot a माइनस को सीकेंट a, एक माइनस को सीकेंट a प्लस cot a, ठीक है, एक cot a मल्टीप्लाई टू माइनस को सीकेंट a. तो ऐसे ऑप्शन जब होते हैं तो फिर बंदे को थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है. बट प्रॉब्लम्स आर टू बी सॉल्व बाय माइंड, डोंट टेक इट टू हार्ट. ठीक है, दिल पे नहीं लेनी समस्याएं, दिमाग से सॉल्व करते हैं. हाँ केशव रिखी सिंह की, इस चैप्टर को अगली टर्म में होना चाहिए था ये सब. हाँ क्या है? हाँ अगली टर्म में कुछ और भी बहुत सारे चैप्टर धांसू वाले हैं, टेंशन ना लो. और वैसे भी सीबीएसई ने किसी की सजेशन नहीं मांगी हमारी, है ना. वो कहते जो हमने कह दिया वो कर लो. जिस दिन सजेशन मांगेंगे हम अपनी तरफ से केशव रिक्की को भेजेंगे सजेशन देने के लिए. ठीक है केशव, चलिए सिमिलर जो है बच्चे क्वाइट सिमिलर. देखो आपके पास ऐसा ही एक एग्जांपल है, एग्जांपल नंबर 15. एग्जांपल में आपको सीकेंट एंड टैन चाहिए, सीकेंट एंड टैन चाहिए. ऊपर साइन बेटा किससे डिवाइड करोगे? कॉस से. मैं अभी बताती हूँ, सेम same question almost. I will just give you hint. Sin theta minus cos theta plus 1. Sin theta plus cos theta minus 1. This is equal to 1 minus secant theta minus. तो इसमें भी वही बात है, हमें राइट हैंड साइड में secant tan चाहिए. अगर हम देखो cos से डिवाइड करेंगे तो वो secant. अब कुछ बच्चे कहते हैं कि मैम अगर sin से डिवाइड कर दो तब भी तो cot आ ही जाएगा, बट हमें cot नहीं चाहिए, हमें चाहिए tan. तो फॉर दैट वी हैव टू डिवाइड बाय cos. न्यूमिरेटर एंड डिनोमिनेटर मैं सीधा लिख रही हूँ. डिवाइड करोगे cos के साथ ये बन जाएगा tan थीटा माइनस वन, वन ओवर cos थीटा secant थीटा. tan थीटा प्लस वन माइनस सीकेंट थीटा, फिर से भाई भाई इकट्ठे कर दो. टेन थीटा प्लस सीकेंट थीटा माइनस वन. नाउ द थिंग इज, ये वाले स्टेप सारे पिछले क्वेश्चन जैसे ही हैं. नाउ द थिंग इज वट एवर वी नीड दिस टाइम दैट इज इन द डिनोमिनेटर. वो डिनोमिनेटर में है, इसका मतलब चेंजेस आर टू बी मेड इन
डिनोमिनेटर। अगर आपका आंसर जो है वो न्यूमिरेटर में है, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में था हमारे पास, वी इन द न्यूमिनेटर वी वांट टू प्रूव दैट कोसेकेंट ए प्लस कॉट ए, देन यू हैव मेड द चेंजेस इन द न्यूमिरेटर, बट एज द आंसर इज इन द डिनोमिनेटर सो यू हैव टू मेक द चेंजेस इन डिनोमिनेटर। सो विच वन विल बी रिप्लेस्ड हियर? डिनोमिनेटर का वन, वन को किससे रिप्लेस करेंगे? टीटी। कौन सी? टैन और सीकेंट का रिलेशन मैंने बताया था कल, क्या होता है? टैन थोड़ा छोटा है, सीकेंट थोड़ा बड़ा है, बड़े बंदों को आगे रख ले। सीकेंट स्क्वायर थीटा माइनस टैन स्क्वायर थीटा इक्वल टू वन। व्हाई टू चेंज इन द डिनोमिनेटर इज वन, बिकॉज वी नीड द आंसर इन द डिनोमिनेटर। ठीक है, आगे अपने आप करना इसको, यू कैन गेट द आंसर इजिली। आइए जरा एक स्क्वेयर रूट वाला क्वेश्चन करवाना चाहूंगी। 6th part स्क्वेयर रूट ऑफ 1 प्लस साइन ए अब एक चीज याद रखनी है, जब भी कभी स्क्वेयर रूट वाले क्वेश्चन आते हैं, वी आर डूइंग इट फ्रॉम बुक, समटाइम्स इट इज फ्रॉम आउटसाइड ऑफ द बुक फ्रॉम हियर एंड देयर, सो जब भी कभी स्क्वेयर रूट वाला क्वेश्चन आता है यू नीड टू डू रैशनलाइजेशन, क्योंकि स्क्वेयर रूट को खत्म करने के लिए रैशनलाइजेशन इज मस्ट। हमने 9th में सीखी थी, 9th गई इसलिए हमें भूल गया है ना, आता है। लेफ्ट हैंड साइड स्क्वेयर रूट ऑफ 1 प्लस साइन ए मल्टीप्लाई का साइन माइनस चेंजेस इनटू प्लस, 1 प्लस साइन ए इनटू 1 प्लस साइन ए, एक्स इनटू एक्स, एक्स स्क्वायर, y into 1, y, y square. So 1 plus sin a into 1 plus sin a, 1 plus sin a whole square. A minus b, a plus b, a square minus b. अब square root ऊपर वाले को भी दे दो, नीचे वाले को भी। Square and square root get cancelled. So we are having 1 plus sin a and what is 1 minus sin square a? According to identity, cos square a. Again square and root get cancelled. You are having 1 plus sin a over cos a and this cos a will be written under both of the terms of the numerator. Dono ke niche. One upon cos a is secant a. And sine a plus over cos a is, this is all about trigonometry. Day after tomorrow, we'll start with the last chapter, that is polynomial. So tomorrow is holiday. Utilize it in a very useful way. Aapke paper aa rahe hain, apni preparation karo. And just give relaxation to your eyes also. They remain busy in watching, you can say, Zoom lectures, right? If you are watching, otherwise so, many of you are like this who are not going to attend the classes. Take care of yourself. That is very